जय हिंद। 10 क्रेजी फैक्ट्स अबाउट एनिमल्स। फैक्ट नंबर 1, कौवे आपका चेहरा पहचान सकते हैं और इसे जिंदगी भर याद भी रख सकते हैं। फैक्ट नंबर 2, कॉकरोच बिना सिर के कई हफ्तों तक जीवित रह सकते हैं। फैक्ट नंबर 3, हाथी इकलौता 4 पैरों वाला जानवर है जो कि उछल कूद नहीं कर सकता। फैक्ट नंबर 4, उल्लू ही एकमात्र ऐसा पक्षी है जो नीले रंग को देख सकता है। फैक्ट नंबर 5, एक जेलीफिश का 95% हिस्सा पानी होता है। फैक्ट नंबर 6, तितली की आंखों में हजारों लेंस होते हैं लेकिन वो सिर्फ लाल, हरा और पीला रंग ही देख सकते हैं। फैक्ट नंबर 7, हाथी 3 मील की दूरी से पानी को सूंघ सकते हैं। फैक्ट नंबर 8, एक टिड्डा अपने शरीर की लंबाई से 20 गुना लंबी छलांग लगा सकता है। फैक्ट नंबर 9, मगरमच्छ कलर ब्लाइंड होते हैं, उन्हें सभी चीजें रंगहीन दिखाई देती हैं। फैक्ट नंबर 10, जोक के शरीर में 32 दिमाग होते हैं। ऐसी अमेजिंग शॉर्ट्स के लिए चैनल को लाइक सब्सक्राइब कर दे। जय हिंद।